guys, so today I'm going to tell you how to make squishy. So अभी आपको दिखाऊंगी मैं ये squishy जो कि मैंने बनाया है। बस इसको कुछ नहीं करना है, आपको बिल्कुल ऐसे squishy जैसा शेप के लिए मिल्क ब्लेंडर बनाना है। तो मिल्क ब्लेंडर में इसमें पहले ड्रॉ कर लेना, जैसे कि ड्रॉ कर लेना उनके साइज़ का शेप जैसा आपको चाहिए। जैसे कि मैंने साइज़ का लिया है ये देखिए। इसमें आप ये भी लिख सकते हैं, इसमें लिखा है डोंट बाय इफ़ द सील इज़ ब्रोकन, स्टोर इन अ कूल ड्राई प्लेस। आप यही लिख सकते हैं। और फ्रंट वाले में क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर काव बना सकते हैं। यहाँ पर ये काव बना देंगे और वहाँ पर काव प्योर काव मिल्क है। और फिर ये पिक्चर बना लेना है, फिर बन जाएगा। और पीछे का कुछ नहीं करना, बस ऐसे ब्लू कर दो। मुझे नहीं पेपर तो मिला भी नहीं था, और ऐसे ब्ला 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 लिख दो। यहाँ पर तो ऐसे लिखा ही है। और यहाँ इसमें पहले होल करने वाला बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और यहाँ लिखा है शेक वेल बिफोर यूज। कितना अच्छा टीवी है। ठीक है, तो ये था आज का ब्लॉग और बाय बाय।